Assalamualaikum students, hope you all are fine. I am your lecturer Ms. Ruksana Ruhi from EPSEC Fort Road Senior Boys Wing. As you know, we are going through online sport program and we have discussed different topics in organic chemistry, chapter number 15. Now we are going to continue it. In last lecture, we have discussed two main topics. First one is allotropic form of carbon, that is buckyball, and second one is homologous series. Now we will continue detection of elements in organic compounds. As you know, organic compounds are known as the compounds which are having hydrocarbons or carbons and hydrogen both. So first one which we are going to discuss, that is the detection of carbon, detection of hydrogen, and after that we will discuss the detection of other elements like nitrogen, sulfur, halogens, oxygen, phosphorus and metals. First one is the detection of carbon and hydrogen. So carbon detection and hydrogen detection, some points are similar but their confirmatory tests are different. In first point, you can see small amount of organic compound is heated with copper oxide in a glass tube. Thoda sa organic compound hum ek test tube mein lenge aur usko heat karenge glass tube mein is heated with the copper oxide. On heating, carbon is oxidized to carbon dioxide and hydrogen is oxidized to water. Carbon जब oxidize होगा, that means वो oxygen को gain करेगा, तो वो carbon dioxide में convert हो जाएगा. Hydrogen जब oxidize होगा, तो वो water में convert हो जाएगा. Third one point is related to their conformation. Carbon dioxide turns lime water milky, which proves the presence of carbon. Water vapors turn white and hydrous copper sulfate blue, shows the presence of hydrogen. Copper sulfate दो colors में हमें visible होता है. First one blue, second one white. Blue means it is hydrated. Hydrated का मतलब होता है कि हमारे पास copper sulfate में moisture है, water added है. जब वो white color का होता है तो that means कि वो anhydrous condition है, उसमें वाटर नहीं है. जैसे ही वो वाटर को एब्जॉर्ब करेगा, वो अपना कलर चेंज कर लेगा फ्रॉम व्हाइट टू ब्लू. दैट इज द कंफर्मेशन ऑफ वाटर. वाइल इन कार्बन डाइऑक्साइड केस, बहुत शुरू से हम 9th-10th ग्रेड से हम डिटेक्शन स्टडी करते आ रहे हैं, तो उसमें हम यही कहते हैं कि लाइम वाटर टर्न्स मिल्की, कि लाइम वाटर में जब हम कार्बन डाइऑक्साइड को ऐड करते हैं तो उसका कलर या वो ट्रांसपेरेंट नहीं रहता, वो मिल्की हो जाता है. ओके, नेक्स्ट स्लाइड यू कैन सी द रिएक्शन. कार्बन प्लस कॉपर ऑक्साइड गिव यू कार्बन डाइऑक्साइड एंड कॉपर. सिमिलर विद हाइड्रोजन, हाइड्रोजन विद कॉपर ऑक्साइड गिव यू कॉपर एंड वाटर. दैट्स मीन हाइड्रोजन इज गोइंग टू ऑक्सीडाइज एंड कार्बन अगेन is going to oxidize into carbon dioxide. Okay, एक ये जो है वो box में सिर्फ आपको समझाने के लिए confirmation जो हमने भी की है, test की detections जो की हैं, confirmatory tests जो हैं, उनको visible किया है. That carbon dioxide turns lime water cloudy. Carbon dioxide plus calcium hydroxide. Calcium hydroxide CaOH whole twice. It is lime water. That converts into calcium carbonate and water. Three test tube hain. In three test tube mein jo last one hai, that is the milky condition or cloudy solution, jisko hum keh sakte hain ki hamare paas lime water carbon dioxide ki presence ki wajah se apna color change kar gaya. Second one mein agar aap dekhen to blue jo hai ye crystals hain. ब्लू आपके पास सॉल्ट है, कॉपर सल्फेट का, व्हाइट सॉल्ट है कॉपर सल्फेट का. इसमें
डबल हेडेड एरोज हैं. डबल हेडेड एरोज मीन्स रिवर्सिबल टाइप ऑफ रिएक्शन. एक्सो और एंडो कंडीशंस में वाइट जो कॉपर सल्फेट है वो ब्लू में कन्वर्ट हो सकता है और ब्लू कॉपर सल्फेट वाइट में कन्वर्ट हो सकता है बाय एंडो और एक्सो कंडीशन, मतलब वाटर को इवेपोरेट करके या वाटर के साथ वो हमारे पास कन्वर्ट हो सकता है. नेक्स्ट में देखें तो अगेन ये कार्बन टेस्ट और वाटर टेस्ट से रिलेटेड हमारे पास दो पिक्चर्स हैं. फर्स्ट वन क्लियर लिक्विड से क्लाउडी सॉल्यूशन, सेकेंड वन में वाइट कॉपर सल्फेट से ब्लू कॉपर सल्फेट की कन्वर्जन जो है दैट रिप्रेजेंट द कन्फर्मेटरी टेस्ट ऑफ कार्बन एंड वाटर रिस्पेक्टिवली. ओके नेक्स्ट स्लाइड वी विल मूव टूवर्ड द डिटेक्शन ऑफ ऑक्सीजन. कार्बन हाइड्रोजन के बाद जो थर्ड डिटेक्शन हमारे पास आएगी दैट वुड बी डिटेक्शन ऑफ ऑक्सीजन. ऑक्सीजन की डिटेक्शन बाकी सब एलिमेंट से डिफरेंट है और ऐसा क्यों है? देर आर थ्री पॉइंट्स. फर्स्ट वन, देर इज नो डायरेक्ट और कंक्लूसिव टेस्ट फॉर ऑक्सीजन. ऑक्सीजन के लिए कोई भी डायरेक्ट टेस्ट नहीं है हमारे पास. सेकेंड वन, इट्स प्रेजेंस कैन बी डिटेक्टेड बाय इनडायरेक्ट मेथड. वी हैव टू फॉलो, वी हैव टू यूज इनडायरेक्ट मेथड फॉर डिटेक्शन ऑफ ऑक्सीजन. And third point, there are three tests or methods from which we can conclude detection of oxygen in organic compound. So, there is a test one. Test one, में क्या हम observe करेंगे, क्या हम study करेंगे? So, first one point, that is organic substance is heated in dry test tube, preferably in atmosphere of nitrogen. Formation of droplets of water on cooler part of the test tube shows the presence of oxygen. Organic compound को जब आप place करेंगे dry test tube में और उसको heat करेंगे तो उसका जो cooler part होगा, upper part होगा, वहाँ पे water droplets appear होंगे and that shows the presence of oxygen. That is one of the indirect methods for detection of oxygen. Come to second one. The second method is to test for the various oxygen containing functional groups such as hydroxyl, carboxylic acid, aldehydes, nitro, etc. आप next जैसे जैसे हम organic compounds, organic chemistry पढ़ते जाएंगे हम हर एक functional group को study करेंगे तो हर एक के कुछ confirmatory test हैं, कुछ detections हैं. अगर ऑक्सीजन की फैमिली को हम स्टडी करें तो उसमें हाइड्रोक्सिल भी आ रहा है, उसमें एल्डिहाइड भी आ रहा है, उसमें कीटोन भी है, कार्बोक्सिलिक एसिड भी है, डेरिवेटिव्स भी हैं और नाइट्रो ग्रुप्स भी हैं. तो इन सब में ऑक्सीजन है. अगर हमारे पास इनमें से किसी का कोई फंक्शनल ग्रुप हम डिटेक्ट कर लेते हैं तो दैट्स मीन ऑक्सीजन डिटेक्ट कर लेते हैं या ओवरऑल ग्रुप डिटेक्ट कर लेते हैं तो हम ऑक्सीजन की प्रेजेंस को बता सकते हैं, एक्सप्लेन कर सकते हैं. If any of these is detected, the presence of oxygen is confirmed. Okay, now the test 3. The confirmed and sure test for oxygen depends on the determination of percentage of all the element present in the given compound like carbon and hydrogen. अच्छा, आप लोगों ने first year में परसेंटेज कंपोजिशन पढ़ी होगी, उसके एक दो न्यूमेरिकल्स भी सॉल्व किए होंगे. उनमें जो भी कंपाउंड आपको बताया जाता था ऑर्गेनिक कंपाउंड है उसमें आप रेशो कैलकुलेट करते थे, परसेंटेज कैलकुलेट करते थे कार्बन की, हाइड्रोजन की और कोई एलिमेंट था तो उसकी भी. उन सब की अगर परसेंटेजेस को अगर आप टोटल करें और वो 100 से लेस है तो हम वहां से ऑक्सीजन की परसेंटेज को कैलकुलेट कर सकते हैं. If the sum of these percentages fall short of 100, the remainder give the percentage of oxygen. उन सब की कार्बन की हाइड्रोजन की परसेंटेजेस को ऐड करें, 100 में से हम उसको माइनस करेंगे तो जो लेफ्ट ओवर हमारे पास परसेंटेज आएगी दैट वुड बी द परसेंटेज ऑफ ऑक्सीजन. ये हमारे पास सबसे ज्यादा जो हम इनडायरेक्ट मेथड यूज करते हैं ऑक्सीजन डिटेक्शन का, उसमें हम टेस्ट 3 ये वाला टेस्ट, परसेंटेज कंपोजिशन वाला टेस्ट भी हम स्टडी करते हैं, इसी को हम फॉलो करते हैं. ओके देन कम टू द थर्ड डिटेक्शन आफ्टर कार्बन हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन, दैट इज डिटेक्शन ऑफ फॉस्फोरस.
फॉस्फोरस डिटेक्शन में कुछ स्टेप्स हैं, हम उनको स्टडी कर लेते हैं. द फर्स्ट वन इज द सॉलिड सब्सटेंस इज हीटेड स्ट्रांगली विद द ऑक्सीडाइजिंग एजेंट सच एज कंसेंट्रेटेड HNO3 एंड मिक्सचर ऑफ सोडियम कार्बोनेट एंड पोटेशियम नाइट्रेट. जो भी आपके पास ऑर्गेनिक कंपाउंड है आपको प्रोवाइड किया गया है उसको हमने बहुत ज्यादा स्ट्रांगली हीट करना है. उसमें ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हम ऐड करेंगे कंसेंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड विद अ मिक्सचर ऑफ सोडियम कार्बोनेट एंड पोटेशियम नाइट्रेट. जब हम ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ऐड कर रहे हैं तो दैट्स मीन ऑक्सीडेशन होगी और जो फॉस्फोरस है वो कन्वर्ट हो जाएगा इंटू फॉस्फेट बाय द प्रोसेस ऑफ ऑक्सीडेशन. द थर्ड पॉइंट दैट इज द रेजिड्यू इज एक्सट्रैक्टेड विद वॉटर एंड बॉइल्ड विद सम HNO3 और नाइट्रिक एसिड. जो रेजिड्यू हमारे पास बच जाएगा उसको हम एक्सट्रैक्ट करेंगे विद वॉटर और नाइट्रिक एसिड के साथ उसको बॉयल करेंगे. एट द एंड वी विल ऐड अ हॉट सोल्यूशन ऑफ अमोनियम मोलिबिडेट इन एक्सेस. अमोनियम मोलिबिडेट NH4 होल ट्वाइस MOO2. अमोनियम मोलिबिडेट को एक्सेस में हम ऐड करेंगे तो हमारे पास इस तरह के येलो प्रेसिपिटेट्स अपीयर होंगे. अ येलो कलरेशन ऑफ पीपीटीज और प्रेसिपिटेट्स इंडिकेट्स द प्रेजेंस ऑफ फॉस्फोरस. ये जो येलो कलर हमें अपीयर हो रहा है, येलो प्रेसिपिटेट्स अपीयर हो रहे हैं इन अ टेस्ट ट्यूब, दैट्स मीन हमारे पास इस कंपाउंड के अंदर जो मटेरियल है उसमें फॉस्फोरस एडेड है. इट इज एन एडिशनल नोट, ये आपके कोर्स में टेस्ट ये नहीं दिए हुए रिएक्शंस इसके फॉस्फोरस के, लेकिन आपको सिर्फ अंडरस्टैंड करवाने के लिए टेस्ट फॉस्फोरस एंड रिजल्ट जो है वो हमने ऐड किया है. आप देख सकते हैं नाइट्रिक एसिड रिएक्ट कर रहा है, उसके बाद अमोनियम मोलिबिडेट रिएक्ट कर रहा है एंड आफ्टर दैट वी विल गेट अमोनियम फॉस्फो मोलिबिडेट. और ये जो अमोनियम फॉस्फो मोलिबिडेट हमें मिलता है मिक्सचर कंपाउंड, ये कंपाउंड हमारे पास येलो प्रेसिपिटेट की फॉर्म में होता है और इसी की प्रेजेंस की वजह से हम फॉस्फोरस को डिटेक्ट कर सकते हैं. लास्ट वन डिटेक्शन दैट इज द डिटेक्शन ऑफ मेटल. अदर देन कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन फॉस्फोरस, अगर कोई मेटल भी ऑर्गेनिक कंपाउंड में प्रेजेंट है तो उसको किस तरह से डिटेक्ट किया जा सकता है. द सब्सटेंस इज स्ट्रांगली हीटेड इन अ क्रूसिबल. ये जो साथ आपको एक पिक्चर नजर आ रही है ये क्रूसिबल है, प्लैटिनम क्रूसिबल, जिसके अंदर हम ये रिएक्शन परफॉर्म कर सकते हैं. द सब्सटेंस इज स्ट्रांगली हीटेड इन अ क्रूसिबल प्रेफरेबली प्लैटिनम टिल ऑल रिएक्शन सीज्ड. एन इनकम्प्रेसिबल रेजिड्यू इंडिकेट द प्रेजेंस ऑफ मेटल. हमारे पास इस क्रूसिबल के अंदर जब हम ऑर्गेनिक कंपाउंड को सब्सटेंस को स्ट्रांगली हीट करते हैं तो हमारे पास एक टाइम ऐसा आता है जब रिएक्शन कंप्लीट हो जाता है, रुक जाता है, स्टॉप हो जाता है. एट दैट टाइम जो हमारे पास लेफ्ट ओवर मटेरियल होता है, जो रेजिड्यू होता है, उसको हम वहां से रिमूव करके फर्दर उसके ऊपर कुछ रिएक्शंस होती हैं वो परफॉर्म करते हैं और हम उसको डिटेक्ट कर लेते हैं कि ये कौन सा मेटल है, कौन से मेटल का रेडिकल वहां पे एग्जिस्ट कर रहा है. एंड फॉर दैट पर्पज वी हैव टू फॉलो सॉल्ट एनालिसिस और सॉल्ट स्कीम. और जब आप अपनी प्रैक्टिकल्स की तरफ आएंगे, हम आप अपनी प्रैक्टिकल कॉपीज लेंगे, उसमें आपके पास सॉल्ट एनालिसिस है, एक पूरी स्कीम है कि हमने किस तरह से किस रेडिकल को डिटेक्ट करना है, कैसे इंडिकेट करना है, कैसे उसको कंफर्म करना है. तो बिल्कुल वही जो फिनोमिना है हम यहाँ पे फॉलो करते हैं. द रेजिड्यू इज एक्सट्रैक्टेड विद डाइल्यूट acids and the solution is tested for the presence of metallic radicals by the scheme of inorganic salts. ये जो inorganic salts होते हैं हम उनके through पूरी एक scheme होती है जिसको हम follow करते हैं और फिर at the end हम metallic detections की तरफ जाते हैं. Okay students, यहाँ तक हमारे पास detections end होती हैं, लेकिन अभी हमारे पास detections और भी हैं. हमने अभी सिर्फ 4 detections study की हैं, carbon hydrogen ऑक्सीजन फॉस्फोरस एंड मेटल्स. इसके अलावा सल्फर नाइट्रोजन इन सब की एंड लिसाइन सॉल्यूशन प्रिपरेशन, ये सब हम कंटिन्यू करेंगे इन आर
next lecture. Thank you, students. Allah Hafiz.